निश्चय करो, मीठी और हित भरी वाणी दूसरों को आनंद, शांति और प्रेम का दान करती है और स्वयं आनंद, शांति और प्रेम को खींच कर बुलाती है। मीठी और हित भरी वाणी से आत्मा का पोषण होता है, मन को पवित्र शक्ति प्राप्त होती है, बुद्धि निर्मल होती है और जीवन की क्रियाएं सुचारू रूप से सुव्यवस्थित चलती हैं। मीठी और हित भरी वाणी में भगवान का आशीर्वाद उतरता है और उससे अपना पराया सबका कल्याण होता है। मीठी और हित भरी वाणी में ही सत्य की रक्षा होती है और उसी में सत्य की शोभा है। याद रखो, मुख से कभी ऐसा शब्द मत निकालो जो किसी का जी दुखाए और अहित करे। कड़वी और अहितकारिणी वाणी सत्य को नहीं बचा सकती और उसमें रहने वाले आंशिक सत्य का स्वरूप भी बड़ा कुत्सित और भयानक हो जाता है। यह निश्चय करो कि जिसकी जुबान गंदी होती है उसका मन भी गंदा होता है। एक बार महामना मालवीय जी से किसी विशिष्ट विद्वान ने कहा, आप मुझे 100 गाली देकर देखिए, मुझे गुस्सा नहीं आएगा। मालवीय जी महाराज ने उत्तर दिया, आपके क्रोध की परीक्षा तो पीछे होगी, मेरा मुंह तो पहले ही गंदा हो जाएगा। दूसरा कोई कड़वा बोले, गाली दे तो उसे ग्रहण मत करो, तुम पर उसका कोई असर नहीं होगा। तुम पर तो तभी असर होता है जब तुम उसे ग्रहण करते हो। तुम जिसकी भाषा नहीं समझते, चाहे वह कितनी ही गाली दे, तुम्हें कोई दुख नहीं होता। या तुम शब्द का अर्थ समझने पर भी जब तक यह समझ रहे हो कि वह दूसरे किसी को गाली बक रहा है, तब तक भी दुख नहीं होगा। दुख तब होगा जब तुम समझोगे कि गाली मुझको दे रहा है। इसका मतलब यह है कि तुम गाली को ग्रहण कर रहे हो। याद रखो, भगवान मंगलमय है, जगत भगवान से भरा है, अतएव तुम भी मंगल में ही निवास करते हो। जैसे बादल से सूर्य ढका रहता है और जैसे राख से आग ढकी रहती है, वैसे ही तुम्हारे अविश्वास से मंगलमय भगवान ढके हुए हैं। वास्तव में उनका मंगलमय स्वरूप नित्य और सर्वत्र है। प्रत्येक स्थिति में, प्रत्येक सिद्धि असिद्धि में, प्रत्येक चिंतन में भगवान को, उनके मंगलमय स्वरूप को देखो, फिर तुम्हें कभी अमंगल के दर्शन नहीं होंगे। तुम मंगलमय भगवान को भूलकर, मंगलमयी भगवत कृपा को भूलकर नित्य अमंगल का चिंतन, अमंगल की आशंका और अमंगल का भय करते हो। इसी से व्यर्थ ही तुम्हारे सामने नाना रूपों में अमंगल आ खड़ा होता है। वह तुम्हारी ही कल्पना का है, वास्तव में नहीं है। यह निश्चय करो कि मैं सर्वत्र, सर्वथा और सर्वदा मंगल से घिरा हूँ, मंगल से भरा हूँ, मंगल में डूबा हूँ, मंगल से सना हूँ, मंगल से तना हूँ और मेरे बाहर भीतर भूत भविष्य सभी मंगल से ओतप्रोत हैं, क्योंकि नित्य मंगलमय भगवान का मुझ में नित्य निवास है और मैं नित्य मंगलमय भगवान में स्थित हूँ। जय श्री कृष्णा।